मामा कैट ने अपनी छोटी टोकरी उठाई, अपनी टोपी पहनी और खेत की तरफ निकल पड़ी। उनके पंजे मिट्टी से भरे थे, लेकिन उनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी, जैसे हर दिन नई उम्मीदों के साथ शुरू होता हो। पीछे से एक छोटा सा बिल्ली का बच्चा मोमो नरम गंगनाहट की आवाज के साथ चुपके से उनके पीछे चल पड़ा। उसकी छोटी सी दम हिल रही थी और आंखों में शौक और जोश चमक रहा था। जब मामा कैट ने उसे देखा तो पहले उनके कान खड़े हुए, फिर उन्होंने प्यार से उसे पास बुलाया। एक शरारती मुस्कुराहट के साथ मोमो ने मामा के बैग से बीजों का एक छोटा पाउच निकाल लिया। मामा कैट मुस्कुराई और कहा, चलो तुम भी मेरी मदद करो। दोनों ने मिलकर जमीन को खोदा, मिट्टी को मुलायम किया और साफ किया। कभी-कभी जब मोमो बहुत ज्यादा जोर लगाता तो मिट्टी उड़ जाती और मामा कैट हंस पड़ती। बीज डालते वक्त मोमो हर दाना गिनता था, जैसे ये उसकी दुनिया का सबसे अहम काम हो। उसके हाथ मिट्टी से भर गए थे, लेकिन उसकी आंखों में सिर्फ खुशी थी। जब पानी देने का वक्त आया तो मोमो ने एक छोटी बोतल उठाई और प्यार से हर बीज को भिगो दिया। कभी पानी ज्यादा गिर जाता, कभी वो उसे मामा कैट के ऊपर छिड़क देता। दोनों हंसते हंसते गीली हो गईं। मामा कैट हमेशा नरमी से उसे ठीक करती, कभी सर हिलाकर, कभी अपने पंजे से हल्का सा छूकर। रात को एक छोटे से जुगनू की रोशनी में उन्होंने अपने काम को देखा। सब बीज मिट्टी में छुपकर सो रहे थे। अगले कुछ दिन दोनों रोज खेत जाते, नरमी से मिट्टी को छोटे बिलचे से हिलाते, पानी देते और दुआ करते। एक दिन जमीन से छोटी छोटी सब्जियां निकलनी शुरू हुई। पहले पत्ते, फिर बंद गोभी के छोटे गोल गोल सर। पहली बार जब मोमो ने एक सब्जी को छुआ तो वो चलाया, देखो मामा, ये जिंदा है। मामा कैट हंस पड़ी, जिंदा नहीं, लेकिन ये यकीनी तौर पर तुम्हारी मेहनत का नतीजा है। हर दिन मोमो नए नए औजार ले आता, कभी छोटा रीक, कभी पानी का कप, कभी एक खिलौना ठेला। वो दोनों मिलकर गुनगुनाते हुए काम करते, जैसे हर फूल, हर पत्ता उनके गीत को सुन रहा हो। कभी कभी जब मोमो थक जाता तो मामा कैट उसे अपनी बाहों में आराम करने देती और वो दोनों थोड़ी देर मिट्टी पर सो जाते। खेत आहिस्ता आहिस्ता एक हरा भरा जादू बन गया। हर तरफ बंद गोभी के बड़े गोल सर चमकने लगे। एक दिन अचानक तेज बारिश आई, सब्जियां गीली हो गईं और मिट्टी में पानी भर गया। मामा कैट ने मोमो को अपनी पनाहगाह में छुपाकर महफूज किया और कहा, इन सब्जियों को सब्र की जरूरत है, हम जल्द वापस आएंगे। अगले दिन धूप निकली और बंद गोभी ने और ज्यादा बढ़कर खेत को भर दिया। फसल की कटाई का दिन आया। मामा कैट ने छुरी उठाई और पहली बंद गोभी काटी। मोमो ने छोटी टोकरी उठाई और एक एक सब्जी को एहतियात से रखना शुरू किया। दोनों ने मिलकर सब्जियों से टोकरी भर दी, जैसे हर बंद गोभी एक ट्रॉफी हो। खेत की हवा में एक मिठास थी और मोमो हर बंद गोभी पर प्यार से हाथ फेरता था। जब काम मुकम्मल हो गया तो मामा कैट ने मोमो को गले लगाया और कहा, तुमने बहुत अच्छा काम किया। मोमो ने इनके गाल पर बोसा दिया और हंसते हुए कहा, मामा, ये खेत अब मेरा भी है। शाम को वो दोनों एक सूखे लकड़ी के तने पर बैठकर सूरज गुरूब होता देखते रहे। आसमान नारंगी और नीला हो गया था। एक हल्की सी थकन थी, मगर दिल में सुकून और फख्र था। खेत ने उन दोनों को सिर्फ सब्जियां नहीं दी, बल्कि एक यादगार सफर दिया। उस रात वो दोनों अपने छोटे घर में एक दूसरे के साथ लिपट कर सो गए, मुस्कुराहट के साथ। जब प्यार और सब्र के साथ मिलकर काम किया जाए तो छोटी छोटी मेहनतें जिंदगी के सबसे खूबसूरत फल बन जाती हैं।